गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं रवि साहू सर फिर आपके पास लेकर आया हूँ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ जो कि रेलवे एसएससी सभी में बहुत इम्पोर्टेंट है। जो अपन नंबर सिस्टम पढ़ रहे थे दोस्तों, तो पिछले वीडियो में मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं एक डिविजिबिलिटी जो रूल्स मैंने समझा है उस पर टेस्ट पेपर बनाया है। ये जो टेस्ट पेपर है 10 क्वेश्चन से इसमें, तो इसको अपन सॉल्व करेंगे इस वीडियो में। और इस वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखें। और मेरे चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें दोस्तों। इसमें मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ आज आपको। यदि आप रेलवे में असिस्टेंट लोको पायलट या ग्रुप डी का अपने फॉर्म डाला है और तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात आपको मैं बताना चाहूँगा, जो कि आपको रेलवे के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस वीडियो को आप आखिरी तक देखें और इस टेस्ट को अपन सॉल्व करेंगे आज। ये जो क्वेश्चन दिए हैं इनको बहुत ही कम समय में आपको मैं सॉल्व करना बताऊंगा कि कैसे इनको सॉल्व किए जाते हैं। तो मैं ये क्वेश्चन आपको बता दे रहा हूँ दोस्तों। इनको यदि आप नोट करना चाहें तो नोट कर लें, या मैंने अपने फेसबुक पर भी इस टेस्ट पेपर की फ़ोटो डाली है, तो आप वहाँ से आप उसको लोड कर लें। ये मेरा यूट्यूब चैनल है मैथ्स एंड जीएस बाय साहू सर। तो ये जो क्वेश्चन है इनको अभी मैं सॉल्व करता हूँ, तो आप इनको अच्छे से समझें। तो वीडियो को आप आखिरी तक ज़रूर देखें। मैं आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट बात बताने वाला हूँ रेलवे के बारे में, तो इसको आप आखिरी तक देखें और अपने दोस्तों को भी बताएं। वो बात जो मैं आपको बताऊंगा आखिरी में शेयर करें, और जो भी प्रॉब्लम हो मुझे कमेंट्स के द्वारा बताएं, या मेरा ये व्हाट्सएप नंबर लिखा है 8871917094। यदि कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे व्हाट्सएप पर बताएं। तो अपन स्टार्ट करते हैं अब ये टेस्ट। तो फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन फर्स्ट है 517 स्टार 324। ये एक नंबर लिखा है। अब इसमें कहा है कि ये नंबर 3 से पूरी तरह विभाजित होता है। दिस नंबर इज डिविजिबल बाय 3। तो इस स्टार के प्लेस पर कौन कौन से डिजिट पॉसिबल हैं, तो ये अपने को बताना है। तो सबसे पहले अपने को पता होना चाहिए कि 3 की डिविजिबिलिटी क्या है। 3 की डिविजिबिलिटी, में मैंने बताया था आपको कि द सम ऑफ डिजिट इज आल्सो डिविजिबल बाय 3। तो अपने को 3 से डिविजिबल बताने के लिए ये पूरे नंबर का सम भी नहीं निकालना है अपने को, बस सम ऑफ डिजिट ये जो है तो उसकी भी एक शॉर्टकट ट्रिक है कि देखिए 3 से 3 डिविजिबल होता है, इसको कैंसिल किया, 4 और 2 6, ये भी 3 से डिविजिबल होता है, और 7 और 5 12, ये भी 3 से डिविजिबल होता है। अब केवल बचा क्या है, 1। तो 1 को 3 से डिविजिबल तो होता नहीं है। तो 1 को 3 से डिविजिबल होने के लिए अपने को कौन कौन से डिजिट संभव है कि वो पूरे जो सम है वो 3 से डिवाइड हो जाए। तो केवल अपना 1 बच्चा है दोस्तों। तो 1 में यदि मैं 2 ऐड कर दूं तो 3 हो जाएगा, ये डिविजिबल है। यदि 1 में मैं 5 ऐड कर दूं तो 6 हो जाएगा, ये डिविजिबल है। यदि 1 में मैं 8 ऐड कर दूं तो 9 हो जाएगा, ये भी 3 से डिविजिबल है। तो इस स्टार के प्लेस पर या तो 3 हो सकता है, या 6 हो सकता है, या 9 हो सकता है। यदि आपसे पूछे कि कितने पॉसिबल डिजिट हैं जिसके लिए कि 3 से डिविजिबल है ये नंबर, तो ये 3 डिजिट पॉसिबल है। यदि उनका सम पूछ ले कि कितना है, तो सम भी आप बता सकते हैं। 3 + 6 9, 9 और 9 18। तो ये डिजिट जो है कौन कौन से डिजिट पॉसिबल हैं, तो 2 है, 5 है और 8 है। ये 3 डिजिट आपके पॉसिबल हैं, 2 5 एंड 8।
ये तीनों डिजिट के लिए ये नंबर 3 से डिविजिबल हो जाएगा। ये फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। सेकंड क्वेश्चन है, तो आपको केवल 3 से डिविजिबल के लिए पूरे नंबर को भी ऐड नहीं करना है, केवल इतना ही करना है। नेक्स्ट है, ऐसा ही क्वेश्चन है 481 स्टार 673। ये जो नंबर है 9 से डिविजिबल है। ये नंबर क्या है, 9 से डिविजिबल है, तो स्टार के प्लेस पर क्या आएगा? तो इसमें भी सेम प्रॉपर्टी है कि द सम ऑफ डिजिट इज डिविजिबल बाय, शुड बी डिविजिबल बाय 9। तो 9 से डिविजिबल देख लेते हैं अपन। 8 + 1 9 होता है, कैंसिल। 6 + 3 9 होता है, कैंसिल। अब क्या बच रहा दोस्तों? 7 + 4 11, 4 + 7 दिस इक्वल टू 11। अब 11 तो डिविजिबल है नहीं 9 से, तो 9 से डिविजिबल क्या होगा? या तो 9 होगा या 18 होगा। तो अपन इसमें से -2 तो कर नहीं सकते, कोई डिजिट -2 तो होता नहीं है, मीन्स 18 लाना है। इसलिए यदि इसमें मैं 7 को ऐड कर दूं तो ये 18 हो जाएगा, इसलिए ये नंबर 9 से डिविजिबल हो जाएगा। तो स्टार के प्लेस पर क्या आएगा? 7 आएगा। ओनली वन डिजिट ऐसा है जिसके लिए क्या होगा कि ये जो नंबर है ये 9 से डिविजिबल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 365A24। ये एक नंबर है और इसको बोला है कि ये 8 से डिविजिबल है। अब ये 8 से डिविजिबल है, तो ए के लिए छोटी से छोटी वैल्यू बताना है ना, स्मॉलेस्ट वैल्यू ऑफ ए। तो सबसे पहले आपको 8 की डिविजिबिलिटी पता होना चाहिए। तो कल पिछली वीडियो में मैंने बताया है कि 8 से डिविजिबल होने के लिए लास्ट 3 डिजिट शुड बी डिविजिबल बाय 8। अब लास्ट 3 डिजिट में 8 24 हैं, तो 24 8 से डिविजिबल है, 8 3 = 24। मीन सबसे छोटा डिजिट कौन सा हो सकता है यहाँ पर? तो 0 हो सकता है यहाँ पर। 0 से छोटा तो कोई डिजिट है नहीं है अपने पास। 0 1 2 3 4 अप टू 9 तक डिजिट होते हैं, 10 डिजिट हैं अपने डेसिमल सिस्टम में, तो 0 हो सकता है। तो 0 इज स्मॉलेस्ट डिजिट फॉर दिस नंबर, जिसके लिए क्या 8 से नंबर डिविजिबल हो जाएगा। तो अपना आंसर क्या हो गया? 0। स्मॉलेस्ट डिजिट पूछा है, एक की छोटी से छोटी वैल्यू बताना है जिसके लिए ये नंबर 8 से डिविजिबल हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है 41116। दोस्तों आप ये वीडियो को लास्ट तक देखें। अभी तक यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो आप जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं अपने अगले जो वीडियो हैं इनमें बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ बताऊंगा आपको, तो वो आपके पास आ जाए। तो ये जो नंबर है इसमें कहा है उसने कि इसमें क्या जोड़ा जाए। क्वेश्चन दोस्तों मैंने आपको पहले ही पेपर बता दिया है, मैं पूरे क्वेश्चन नहीं लिख पाऊँगा, ये क्वेश्चन पेपर है। आप ये क्वेश्चन को अच्छे से नोट कर लें। मैंने बहुत देर आपको ये क्वेश्चन बता दिए हैं, या मेरे फेसबुक पर ये इसकी फ़ोटो मैंने डाली है, तो आप ये क्वेश्चन को नोट कर लें। तो इसमें कहा है कि ये जो नंबर है इसमें क्या जोड़ा जाए कि ये 8 से पूरी तरह विभाजित हो जाए। फिर वही 8 की डिविजिबिलिटी आ गई दोस्तों। तो ये जो लास्ट के 3 डिजिट है इनको देखना है केवल अपने को। तो 116 है, 116 में अपन क्या जोड़ दें कि ये 8 से डिविजिबल हो जाए। तो 8 की डिविजिबिलिटी लास्ट के 3 डिजिट देखना है, तो इधर के नंबर से कोई अपने को मतलब नहीं होना चाहिए। तो आपको पता होगा कि 116 में क्या ऐड कर दें, तो आपको पता है 15 8 द 120 होता है, 15 8 120। तो इसमें कितना कम है? 4 कम है। यदि इसमें 4 को मैं ऐड कर दूं तो 120 बन जाएगा ये नंबर, और 120 क्या हो जाता है? 8 से डिविजिबल है। इस मीन्स ये पूरे नंबर में यदि 4 ऐड कर दें अपन तो ये नंबर जो बनेगा वो 120 से डिविजिबल होगा। तो आपका आंसर क्या हो गया? 4। आंसर इज 4। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते ही आपसे सॉल्व हो जाएंगे। यदि आप ऐसी प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ही इजी है क्वेश्चन,
नेक्स्ट क्वेश्चन है 100 से 500। तो 100 से 500 के बीच में आपको 11 से डिविजिबल नंबर बताना है। 11 से विभाजित नंबर कितनी होंगी। पूरे नंबर नहीं बताना, अपने को ये बताना है कि कितनी है। तो ये संख्या कितनी है, तो बहुत ही सिंपल है। 11 से यहाँ डिवाइड कर लो, 11 से यहाँ डिवाइड कर लो। रिमाइंडर को आपको नहीं लेना है, रिमाइंडर को छोड़ देना है। तो 11 9 द 99, और 11 से ये कितने टाइम्स डिवाइड हो जाएगा, तो 11 4 द 44, और 11 5 द 55, 45 टाइम्स। अब ये दोनों को करना है, तो 1 से लेकर 500 तक 45 होंगी, और 1 से लेकर 100 तक 9 होंगी। मीन्स क्या करेंगे, 45 में से अपन 9 को माइनस कर देंगे। ये 9 को इधर ले आए, माइनस कर दें, ये 36 आंसर आपका। मीन्स 100 से 500 के बीच में कितनी संख्या हैं, तो 36 संख्या ऐसी हैं जो कि 11 से डिविजिबल है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 6। किसी संख्या को 357 से भाग देने पर, क्वेश्चन को ध्यान से देखें दोस्तों, किसी संख्या को 357 से भाग देने पर शेषफल 39 प्राप्त होता है। उसी संख्या को 17 से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा। इस टाइप के कोई भी क्वेश्चन आए, संख्याएं चेंज होंगी, क्वेश्चन इसी टाइप का होगा, तो उसको सॉल्व करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। ये जो बाद में जो संख्या दी जाती है कि जिससे भाग देने पर शेषफल पूछा जाता है, उस संख्या से आपको जो शेषफल बच रहा है, ये 39, इसमें आपको डिवाइड कर देना है। तो 39 को आप, ये 357 से कोई मतलब नहीं है अपने को, 39 को आपको डिवाइड करना है 17 से। 17 दूनी 34 होते हैं। रिमाइंडर क्या है, 5। तो शेषफल क्या बचेगा, 5 बचेगा। ये आंसर, इतना सिंपल क्वेश्चन है। लास्ट में जो आपको नंबर दिया है, जिससे डिवाइड करने पर, ये 17 से डिवाइड करने पर शेषफल क्या बचेगा, ये पूछा है। तो जो शेषफल बचा उसको आप डिवाइड कर दो वो नंबर से, सिंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन 8/7 क्वेश्चन 8/20 इंटू 15/24 इंटू 17/15। इसमें अभाज्य गुणनखंड पूछा है, प्राइम फैक्टर्स। इसमें प्राइम फैक्टर्स कितने होंगे, तो इसके प्राइम फैक्टर्स के लिए देखिए, 8 तो प्राइम नंबर है नहीं, 15 भी प्राइम नंबर नहीं है, ओनली 17 प्राइम नंबर है। तो जो प्राइम नहीं है उनको प्राइम में अपन चेंज कर लेते हैं। तो 8 को क्या लिख सकते हो आप, 2/3, और रेस टू क्या है 20 है, इंटू 15 को लिख सकते 3/5, 3 और 5 दोनों क्या हैं, प्राइम नंबर हैं, रेस टू 24 है, इंटू 17/15। अब ये 2/3 और रेस टू 20 है, तो इसको दिस कैन बी रिटन लाइक 2/60, और 3/15 इंटू 24 एंड 5/24 इंटू 17/15। दोस्तों अब ये पूरे प्राइम में चेंज हो गए, 2 भी प्राइम है, 3 भी, 5 भी, 17 में, ये पूरे प्राइम है। तो इनके टोटल नंबर्स कितने हो जाएंगे, फैक्टर्स 60 + 24 + 24 + 15 इक्वल टू ये हो जाएगा 123। तो कुल प्राइम फैक्टर्स कितने होंगे, 123। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी संख्या को 5 से भाग देने पर शेषफल 3 प्राप्त होता है। उसी संख्या के वर्ग को 5 से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा। देखिए अपन किसी संख्या को 5 से भाग दे रहे हैं, पहली बार भी और दूसरी बार भी 5 से ही भाग दे रहे हैं, तो शेषफल 3 बच रहा है। जब वर्ग करेंगे तो वो जो शेषफल बच रहा है उसका भी वर्ग होना चाहिए। तो शेषफल 3 का स्क्वायर क्या होगा, 9 होगा। अब 9 को यदि आप 5 से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर 4 बचेगा। ठीक है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व करना है। रिमाइंडर क्या बचा, ये क्वेश्चन आपका
क्वेश्चन नंबर 8। पहले रिमाइंडर बचा था 3, इससे 5 से डिवाइड किया था, तो अब कहा है कि वो जो संख्या है उसका स्क्वायर कर दें, वर्ग कर दें। तो रिमाइंडर क्या, तो 3 का स्क्वायर भी होगा 9। अब 9 को यदि 5 से आप डिवाइड करोगे तो 5 बंदा 5, रिमाइंडर कितना आया 4, ये आंसर। कोई भी एग्जाम्पल से समझ लो, जैसे 8 एक नंबर होता है, इसको 5 से अपन जब डिवाइड करते हैं तो 5 बंदा 5, रिमाइंडर क्या बचा 3। अब 8 का स्क्वायर क्या करोगे आप, 64 होगा। इसको जब 5 से डिवाइड करोगे तो 5 12 द 60, रिमाइंडर क्या बच रहा 4, यही अपना आंसर आया था। तो 4 इज आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक नंबर दिया है 358, नाइन्थ क्वेश्चन 358 x97, इसको 11 से विभाजित थे तो x की वैल्यू बतानी है। सॉरी दोस्तों, तो 11 से डिविजिबल के लिए बताया था कि जो ऑड प्लेस हैं उनका सम माइनस इवन प्लेस का सम इक्वल टू 0 आए या 11 से डिविजिबल आए, तो ये नंबर पूरा 11 से डिविजिबल हो जाएगा। इसकी एक और बताई थी मैंने कि कंटिन्यू 2 डिजिट का डिफरेंस आप देख लें, तो 9 - 7 इज़ 2, 8 - x इज़ 8 - x, और 3 - 5, 3 - 5 पे -2। डायरेक्शन का ध्यान रखें, ऐसा नहीं कि 5 - 3 कर दें, क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो इसके लिए 11 से डिविजिबल होने के लिए x के प्लेस पर क्या होना चाहिए, तो 2। अब इनका जो सम है ये या तो 0 आ जाए या 11 से डिविजिबल आ जाए, तो 2 माइनस का है 2 प्लस का है, कैंसिल हो जाएगा, क्या आ रहा है केवल 8 - x सम आ रहा है। अब इस x के प्लेस पर क्या हो सकता है, तो x के प्लेस पर यदि मैं 8 रख दूं तो ये 0 आ जाएगा। मीन्स x के प्लेस पर यदि आप 8 रख दो तो ये नंबर जो है 11 से डिविजिबल हो जाएगा, तो इसका आंसर 8 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 10th क्वेश्चन, हाँ तो 10th क्वेश्चन है, एक नंबर है 49507, ये एक नंबर है। तो उसने पूछा है कि ये किस नंबर से डिविजिबल है। ये जो नंबर्स दिए हैं ये आपको ऑप्शन में दिए हैं, तो ये नंबर अपने को बताना है कि ये किस नंबर से डिविजिबल है। तो दोस्तों ये नंबर किससे डिविजिबल है ये आप बता पाओगे तभी जब यदि आपने मेरा नंबर सिस्टम का तीसरा वीडियो देखा है। उसमें मैंने ये जो आपको जो स्पेशल टाइप के नंबर दिए हैं 19, 23, 31, 43, इनकी जो डिविजिबिलिटी होती है यह बहुत हटके होती है, तो ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। तो इसका आंसर है 31। आप मेरा 3rd वीडियो देख लें और उसमें मैंने बहुत ही अच्छे से आपको ये बताया है कि इसकी डिविजिबिलिटी क्या है। तो इसमें ऑड फैक्टर होता है, फिर इसकी जो प्रोसीजर होती है तो वो बहुत ही अच्छे से मैंने उस वीडियो में आपको समझाया है। तो ये मेरे को पता है कि ये 31 से डिविजिबल है। आप उसको देखें कि किस प्रकार से ये 31 से डिविजिबल है। मैंने नंबर सिस्टम के 3rd वीडियो में इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किए हैं, और एक 31 ही नहीं, आपको 3rd वीडियो देखने पर ये सभी नंबर की डिविजिबिलिटी आपको पता चल जाएगी, जो कि डिविजिबिलिटी बहुत कठिन होती है। अपने को कोई भी नंबर दें तो अपन वैसे ही नहीं बता पाते हैं। तो तीसरे वीडियो में मैंने आपको इसको बहुत अच्छे से समझाया है, आप देख लें। अब दोस्तों मैं आपको वो बात बताना चाहता हूँ जो कि रेलवे के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों इस टेस्ट को आप अच्छे से रिवाइज करें। तो दोस्तों रेलवे में आप रिटन एग्ज़ाम निकालेंगे, उसके बाद आपका फिज़िकल होगा, उसमें दौड़ वगैरह निकालना है। उसके बाद दोस्तों मेडिकल होता है। तो आप
में से बहुत से लोग जानते होंगे कि मेडिकल में, रेलवे में आँख का जो टेस्ट है बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, खासकर असिस्टेंट लोको पायलट के लिए, और ग्रुप डी में भी होता है। तो आँख में पास का और दूर का दिखना ये सभी को पता रहता है कि ये चीज़ें होती है, बट एक चीज़ और होती है आँख में, कलर विज़न की प्रॉब्लम। तो दोस्तों आपको ये टेस्ट भी पहले ही करा लेना चाहिए आपका अभी ही, कि कलर विज़न टेस्ट होता क्या है। तो कलर विज़न प्रॉब्लम में दोस्तों आपको जो 3 जो प्राइमरी कलर्स होते हैं, RGB जो होता है, आप जानते होंगे प्राइमरी कलर्स, आपने साइंस में पढ़ा होगा, रेड, ग्रीन, ब्लू। तो जो RGB जो 3 कलर होते हैं, ये 3 कलर में कलर विज़न प्रॉब्लम होती है, और ये बहुत ही रेयर केस में होती है, बहुत कम लोगों को होती है, बट जिनको होती है उनके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप ये टेस्ट करा लें दोस्तों, किसी भी आई स्पेशलिस्ट से, या नेट के थ्रू भी हो जाते हैं, या आपको मैंने जो मेरा व्हाट्सएप नंबर बताया है, आपको जिसको पूछना है कि सर मुझे कलर विज़न प्रॉब्लम है या नहीं, आप मुझे इस वीडियो में कमेंट्स के द्वारा बता सकते हैं, या व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा उसको टेस्ट कैसा करना है। दोस्तों वो कलर विज़न यदि आपको प्रॉब्लम हुई तो आप इतनी मेहनत करके एंट्रेंस निकालेंगे, फिज़िकल निकालेंगे, और ये सब बेकार हो जाएगा यदि आपको कलर विज़न प्रॉब्लम है। तो आप यदि रेलवे में जाने के इच्छुक हैं तो आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आप पहले इस टेस्ट को करवाएं, कलर विज़न प्रॉब्लम, और ये जो 3 कलर हैं इसी में होती हैं। तो दोस्तों आप इसको बहुत अच्छे से, आप भी जानते हैं कि रेलवे में सिग्नल होते हैं रेड, ग्रीन, येलो, तो ये रेड और ग्रीन में ज़्यादा होती है ये प्रॉब्लम। तो इसके लिए आप ये चेक करवा लें, क्योंकि मुझे भी है, मैं भी सेलेक्ट होकर वापस आ चुका हूँ, क्योंकि मेडिकल में मैं बाहर हो गया, इसलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि आप भी इतना परेशान हों, इतनी मेहनत करें, निकालें, और आप इस कारण से वापस आएँ उतनी पास से। जब दोस्तों पास से आते हैं वापस तो बहुत ही बुरा लगता है। ये बहुत इम्पोर्टेंट बात थी जो मैं आपको बताना चाहता था, आपसे शेयर करना चाहता था, तो इसलिए आप पहले इस टेस्ट को ज़रूर करा लें, इतना ही मैं आपसे कहना चाहता हूँ। ठीक है दोस्तों, और आपसे फिर एक बार मैं बोल रहा हूँ कि आप अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स को, और यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।